बस सबसे पहला पीसी है हमारा 4,999 रुपए, 5,000 रुपए का पीसी है, जीएसटी बिल के साथ है, गिफ्ट भी है। प्लस दूसरा पीसी है हमारा 8,000 रुपए का, जिसके अंदर गेमिंग कैबिनेट के साथ में पूरा पीसी बिल्ड है। एंड तीसरा पीसी है हमारा 14,000 रुपीज का, जिसके अंदर गेम भी खिलाएंगे। और उसके बाद हमारा 4th नंबर का पीसी है 51,000 रुपए का, पूरा पीसी बिल्ड बनाया। और उसके बाद जाओगे तो 1,11,000 रुपए का पीसी बिल्ड है। ऐसे पीसी बिल्ड जहां पे सबसे ज्यादा कमेंट बॉक्स में रिक्वायरमेंट होती है, तो आज के पीसी बिल्ड के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन देंगे, मजा आएगा। और साथ में हमारा क्या चल रहा है, लकी ड्रॉ। तो लकी ड्रॉ में आपका भी नाम अनाउंसमेंट में हो सकता है भाई साहब, आप भी जीत सकते हैं बहुत सारी ऐसी चीजें। तो जो हमारी लकी ड्रॉ की डेट है वो है 14 नवंबर से 2 जनवरी तक। तो भैया अगर आपको भी मजे लेने हैं और फ्री में गिफ्ट जीतने हैं तो गेमिंग पीसी वाला पर आके विजिट करो, पीसी बिल्ड कराओ और लेके जाओ। पहली बात तो ये। और दूसरी बात ये है कि अगर आपका बजट बहुत ही कम है, मतलब कि 5,000 रुपए का बजट है, तो गेमिंग पीसी वाला पर आ जाओ। तो भाई साहब एक ऐसा सिस्टम बना के देंगे जहां पे आपका दिल खुश हो जाए। आपने कभी सुना है कि 5,000 रुपए की भी पीसी मिलते हैं? मैंने तो कभी नहीं सुना, लेकिन हमारे यहाँ तो मिलते हैं। तो भैया इसके लिए क्या करना होगा, सब्सक्राइब, फॉलो और लकी ड्रॉ में अपनी पर्ची डालनी पड़ेगी। ठीक है, आ जाओ। और अब इस पीसी के बारे में बात करता हूँ। i3 का ये प्रोसेसर है, साथ में 4GB की रैम है, 128GB की SSD है, S61 का मदरबोर्ड है, विद SMPS कैबिनेट है। और साथ में मैं दूंगा एक हेडफोन, एक माउस और ये कीबोर्ड। ये सारी चीजें होंगी और ये सारी की सारी चीजें हैं 4,999 रुपए, जीएसटी इंक्लूड और गिफ्ट भी। तो ये सारी चीजें हैं हमारी, टोटल कुल मिला के 5,000 रुपए पे करने हैं और लेके जाना है। साथ में एक लकी ड्रॉ के लिए हम आपको एक कूपन देंगे, जिसको हम 2 जनवरी को ओपन करेंगे, जिसपे यूट्यूब और इंस्टाग्राम दोनों पे लाइव आएंगे। और आपका बहुत सारी चीजें हो सकती हैं उसमें। मैंने नाम भी बहुत सारी पहले भी वीडियो में डाल चुका हूं कि जिसके अंदर गेमिंग चेयर होगी, स्टीयरिंग व्हील होगी, गेमिंग स्टीयरिंग व्हील एंड गेम पैड होंगे, हेडफोन होंगे और भी बहुत सारी चीजें हैं। बहुत ही यूनिक चीजें होगी। ठीक है, तो पहला पीसी था हमारा ये। अगर वारंटी की बात करोगे तो सारे के सारे आइटम की वारंटी भी है। इसमें एसएसडी की वारंटी 5 साल की है, 3 साल की रैम की वारंटी है, प्रोसेसर की आपकी 1 साल की वारंटी है, मदरबोर्ड की आपकी 3 साल की वारंटी है और इसके अंदर जो एसएमपीएस लगा उसकी 2 साल की वारंटी है। तो ये कुल मिला के सब कुछ वारंटी वाला है। अभी बहुत सारे लोग कमेंट कर देते, तो मैंने कहा इससे पहले मैं बता दूं कि ये कोई भी पुराना आइटम नहीं है, सारी की सारी नई चीजें हैं, वारंटी में है। और साथ में जो आइटम हम आपको दे रहे हैं, कीबोर्ड और माउस, वो भी 1 साल वारंटी के साथ में है। तो पहला पीसी है हमारा 5,000 रुपए का। एंड सेकंड पीसी की तरफ जाते हो तो सेकंड पीसी है हमारा ये वाला, i5 का प्रोसेसर है, 256GB की SSD है, 8GB की रैम है, S61 का मदरबोर्ड है और साथ में गेमिंग कैबिनेट विद SMPS। ये पीसी है आपका 7,999 रुपए। मैं कहूंगा कि 8,000 रुपए का पीसी है, जिसके अंदर आपको कीबोर्ड और माउस और एक हेडफोन, ये 3 चीजें एज ए कॉम्प्लीमेंट्री रखी जाएंगी। इस चीज का ध्यान रखें कि जो चीजें मैं बता रहा हूँ 110% गेमिंग पीसी वाला पर मिल जाएंगी। हाँ जी। तो इसके बारे में अगर मैं बात करूं, नॉर्मल गेमिंग, हल्की फुल्की गेमिंग वगैरह ये सब कर सकते हैं। ठीक है, अब हम चलते हैं इस पीसी की तरफ। तो ये पीसी है हमारा गेमिंग पीसी। तो हम इसको गेमिंग पीसी बोल सकते हैं, और ये इसलिए क्योंकि स्टार्टिंग बिगनर गेमर्स हैं उनके लिए ये पीसी बनाया है, जिसके अंदर i5 में 6th जनरेशन का प्रोसेसर है और साथ में यहाँ पे आपको मिलेगी ये वाली रैम, जो है आपकी 8GB की DDR4 की रैम है। और साथ में मिल जाएगी यहाँ पे एक आपको 256GB की SSD और मिलेगा H310 का मदरबोर्ड जियोनिक्स का। 3 साल मदरबोर्ड की वारंटी है, 3 साल SSD की वारंटी है, 1 साल प्रोसेसर की वारंटी है और 3 साल रैम की। साथ में ये RGB कैबिनेट, जिसके अंदर भी फैन वाला, मतलब कि RGB फैन वाला कैबिनेट है। और इसको जलाने के लिए भाई साहब यहाँ से पीछे से भी लाइट दे सकते हैं। बहुत सारे लोग कहेंगे लाइट नहीं आ रही, भैया लाइट वगैरह सबके साथ में। अभी केबल नहीं लगी थी, केबल लगा दी। तो ये पीसी हम आपको टोटल बना के देंगे सिर्फ और सिर्फ 14,000 में, 14,000 रुपीज में गेम कर सकते हो। नॉर्मल जितने भी बिगनर्स, जितने भी गेमर्स हैं, वो सारे के सारे गेम्स कर सकते हैं।